बस तू पी, ये ले एक पावा और ले ले आराम से पी। अरे यार बुरा कहाँ से रे, भाग यार भाग। अबे वो टकलू पावा यहीं पर रख दे और भाग जा यहाँ से, मैं खा जाऊंगी। अरे टकलू भाई यार हमारे यहाँ पर नागिन आ चुकी है, मेरे पाव पी गई यार। हाँ ठीक है, जल्दी चल। कहाँ पर है वो, बता मेरे को। चल तू, ये ना वो गंदी नागिन साले मेरे दोस्तों का पाव